जैसे कि अगर सी के साथ ई आता है तो सी की फोनिक साउंड होगी स। सी के साथ अगर आई आता है या सी के साथ अगर वाई आता है तो इन सब की फोनिक साउंड होगी स। इन सब की फोनिक साउंड क्या होगी? स। लेकिन इन तीनों के अलावा सी के साथ कोई और अल्फाबेट आए तो सी की फोनिक साउंड होती है क। हेलो डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल स्टडी मिनटों में। आज की वीडियो में हम फोनिक साउंड, अल्फाबेट्स की फोनिक साउंड सीखेंगे। ए की फोनिक साउंड है ए। ए की फोनिक साउंड अ नहीं होती है स्टूडेंट्स, ए होती है। एज इन एप्पल, एप्पल। नेक्स्ट हमारा अल्फाबेट है बी। बी बी की फोनिक साउंड है ब। ब ब बी फॉर बाइसाइकिल, बाइसाइकिल। नेक्स्ट हमारा अल्फाबेट है सी। सी सी की फोनिक साउंड होती है क। क सी को हम स नहीं कहेंगे, सी की फोनिक साउंड होती है क। और सी से बनने वाले अल्फाबेट्स जो होते हैं वो वर्ड्स होते हैं केक, कैट। सी की फोनिक साउंड कभी कभी स भी होती है, लेकिन उसके कुछ एक्सेप्शंस है। जैसे कि अगर सी के साथ ई आता है तो सी की फोनिक साउंड होगी स। सी के साथ अगर आई आता है या सी के साथ अगर वाई आता है तो इन सब की फोनिक साउंड होगी स। इन सब की फोनिक साउंड क्या होगी? स। लेकिन इन तीनों के अलावा सी के साथ कोई और अल्फाबेट आए तो सी की फोनिक साउंड होती है क। जैसे कि सी फॉर केक, C for cat, C for car, C for camera, C for cave। ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं जो जिसमें सी की फोनिक साउंड क आती है। नेक्स्ट हमारा अल्फाबेट है डी। डी की फोनिक साउंड है ड। ड डी फॉर डॉग, डॉग। ई की फोनिक साउंड है ए। ई की फोनिक साउंड कभी कभी ई भी होती है, जैसे कि एलिफेंट, एलिफेंट। ई की फोनिक साउंड है ई, एलिफेंट। एफ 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 की आवाज है फ। फिन, एफ सेज फ इज फॉर फिन। जी की आवाज है ग, ग। G is for gate, gate. H की आवाज है ह, ह। H is for house, house. I की आवाज है I की आवाज कभी कभी ई भी होती है। I for iguana, iguana. J की आवाज है ज, J says j, j. J is for jump, jump. K
के की आवाज है क। के सेज क। के की फोनिक साउंड होती है क। के इज फॉर काइट, काइट। एल, एल की फोनिक साउंड है ल। एल सेज ल। लायन, लायन। एम, एम, एम की फोनिक साउंड है म। म, एम इज फॉर मिल्क, मिल्क। एन, एन, एन की फोनिक साउंड है न, न। एन इज फॉर निंजा, निंजा। ओ की फोनिक साउंड है ओ। O for octopus, octopus. P, P, P की फोनिक साउंड है प, प। P is for pumpkin, pumpkin. Q, Q की फोनिक साउंड है क्वै, Q की फोनिक साउंड है क्वै। Q for queen, queen. R, R की फोनिक साउंड है र, र। R for rabbit, rabbit. S, S की फोनिक साउंड है स, स। S for sun, sun. T, T की फोनिक साउंड है ट, ट। T is for turtle, turtle. U, U की फोनिक साउंड है अ, U की फोनिक साउंड है अ। As in umbrella, umbrella. V, V की फोनिक साउंड है व, व। V for vase, vase. W, W की फोनिक साउंड है व, व। As in watermelon, watermelon. X, X, X की फोनिक साउंड है X, X for X-ray, X-ray. Y, Y की फोनिक साउंड है य, य। Y for yarn, yarn. Z, Z, Z की फोनिक साउंड है ज, ज। Z for zebra, zebra. Thanks for watching.